अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। गूगल क्लासरूम पे क्वेश्चन क्रिएट किया गया है फॉर अटेंडेंस। आप सब लोग जो है उसमें अपनी अटेंडेंस मार्क कर सकते हैं। कमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, आप जस्ट यस नो पे क्लिक कर सकते हैं। हम अपने लेक्चर की तरफ आते हैं। आई एम गोइंग टू शेयर द स्क्रीन। In the last lecture, we have studied the investment function and various determinants of investment function, and we have also drawn the investment demand curve and explained how the determinants of investment demand can shift the investment demand curve. Furthermore, we have also studied the concept of multiplier in the previous lecture. And we have also studied three types of multiplier: government spending multiplier, investment multiplier, and tax multiplier in the previous lecture. Today, we are going to start the next chapter, next topic. That is aggregate demand. First question is that what is aggregate demand? How you can define the concept of aggregate demand? Aggregate demand basically shows the relationship between real GDP or output that the economy demanded, or you can say that buyers collectively desire to purchase at each possible price. Basically, aggregate demand का जो है ये दो variables के दरमियान relationship को show करता है. First one is real GDP and second one is price level, and this real GDP that is collectively desired by the economy, or you can say that is demanded by the economy. So aggregate demand curve shows the amount of real GDP that buyers collectively desire to purchase at each possible price. So the relationship between the price level and the amount of real GDP demanded is inverse or negative. According to aggregate demand theory, there is an inverse relationship between the price level and real GDP demanded by the economy. In two variables ke darmiyan jo hai wo negative relationship hai aggregate demand curve ke mutabik. It means when the price level rises, the quantity of real GDP demanded decreases, and when the price level falls, the quantity of real GDP demanded increases. Obviously, here price level is the independent variable, while real GDP is the dependent variable. So real GDP will be on the x axis and price level will be on the y axis. In simple words, you can say that aggregate demand curve shows the inverse relationship between the price level and real GDP that buyers collectively desire to purchase at each possible price. In simple words, you can say that aggregate demand curve shows the inverse relationship between the price level and real GDP demanded by the economy. The inverse relationship between the price level and real GDP is shown in the following figure, where you can see that higher price level is associated with the lower real GDP and lower price level is associated with the
हायर रियल जीडीपी। आप देख सकते हैं कि ये नेगेटिवली स्लोप एग्रीगेट डिमांड कर्व जो है वो नेगेटिव रिलेशनशिप शो कर रहा है बिटवीन द प्राइस लेवल एंड दिस इज द ओवरऑल प्राइस लेवल। दिस प्राइस लेवल इज नॉट द इंडिविजुअल प्राइस लेवल ऑफ एनी कमोडिटी, इट इज द ओवरऑल प्राइस लेवल, इट इज द जनरल प्राइस लेवल जिसको हम इन्फ्लेशन भी बोल सकते हैं। तो ये ओवरऑल इकोनॉमी का प्राइस लेवल है, ये किसी एक कमोडिटी का प्राइस लेवल नहीं है। हम मैक्रो इकोनॉमिक्स स्टडी कर रहे हैं तो मैक्रो इकोनॉमिक्स में ये जो प्राइस लेवल कंसीडर होगा ये ओवरऑल प्राइस लेवल है। और नीचे जो रियल जीडीपी लिखा है ये पूरी इकोनॉमी की आउटपुट है, किसी एक कमोडिटी की प्रोडक्शन नहीं है। सो एग्रीगेट डिमांड कर्व इज नेगेटिवली स्लोप विच शोज द इनवर्स रिलेशनशिप बिटवीन द प्राइस लेवल एंड रियल जीडीपी डिमांडेड बाय द इकोनॉमी। सो नाउ क्वेश्चन अराइजेस हियर इज दैट व्हाई दिस एग्रीगेट डिमांड कर्व इज नेगेटिवली स्लोप। कि ये एग्रीगेट डिमांड कर्व जो है वो नेगेटिवली स्लोप्ड क्यों है, इसका ये आंसर बिल्कुल नहीं बनता। बिकॉज देयर इज अ नेगेटिव रिलेशनशिप बिटवीन द प्राइस लेवल एंड रियल जीडीपी, ये इसका आंसर बिल्कुल नहीं बनता। यही तो पूछा जा रहा है कि क्यों नेगेटिव रिलेशनशिप है, क्यों एग्रीगेट डिमांड कर्व जो है वो नेगेटिवली स्लोप्ड है। व्हाई एग्रीगेट डिमांड कर्व इज नेगेटिवली स्लोप्ड मीन कि इन दो वेरिएबल्स के दरमियान नेगेटिव रिलेशनशिप क्यों है। अगर आप इंडिविजुअल डिमांड कर्व स्टडी कर रहे हो तो जैसे आपने माइक्रो इकोनॉमिक्स में प्रीवियस सेमेस्टर में जो है वो स्टडी किया था और उसके नेगेटिव स्लोप होने की रीजन थी इनकम इफेक्ट एंड सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट विच यू हैव ऑलरेडी स्टडीड इन द प्रीवियस सेमेस्टर इन माइक्रो इकोनॉमिक कोर्स। तो इन दो वेरिएबल्स के दरमियान नेगेटिव रिलेशनशिप क्यों है, इट कैन बी एक्सप्लेन बाय द दीज थ्री पॉइंट्स। जो इनकम इफेक्ट था, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट था, वो इंडिविजुअल डिमांड कर्व को एक्सप्लेन करते हैं, उसके नेगेटिव स्लोप होने को एक्सप्लेन करते हैं। लेकिन ये इनकम इफेक्ट और सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट जो है ये एग्रीगेट डिमांड कर्व को एक्सप्लेन नहीं कर सकते। एग्रीगेट डिमांड कर्व नेगेटिवली स्लोप्ड क्यों है, इट कैन बी एक्सप्लेन्ड बाय द दीज थ्री इफेक्ट्स। फर्स्ट वन इज रियल बैलेंस इफेक्ट, सेकंड वन इज इंटरेस्ट रेट इफेक्ट एंड थर्ड वन इज फॉरेन परचेज इफेक्ट। दीज थ्री इफेक्ट्स एक्सप्लेन द नेगेटिव एसोसिएशन बिटवीन द प्राइस लेवल एंड रियल जीडीपी डिमांडेड बाय द इकोनॉमी। Or you can say that these three effects explain that why aggregate demand curve is negatively sloped. One by one, हम देखते हैं. First one is real balance effect. Real balance effect explain करेगा कि price level में और real GDP में negative relationship क्यों है. A change in the price level reduces the real balance effect. Produces a real balance effect. Here is how it works. Price level में अगर इजाफा हो जाता है, arise in the price level, it will reduce the real value of money. अगर price level में इजाफा होता है तो उसे real value of money जो है वो decline कर जाती है। अब देखें, real value of money decline करने का ये मतलब है, price level बढ़ा, आपकी pocket में जितने पैसे हैं मौजूद उतने ही हैं अभी। आपकी pocket में 10,000 है, वो नॉमिनल वैल्यू 10,000 ही मौजूद है, लेकिन प्राइस लेवल बढ़ने की वजह से उन 10,000 की रियल वैल्यू डिक्लाइन हो गई है। नॉमिनल वैल्यू 10,000 ही है जबकि रियल वैल्यू डिक्लाइन हो गई है, क्योंकि जो गुड्स एंड सर्विसेज आप परचेज करने जा रहे हैं उनका प्राइस लेवल इंक्रीज हो गया है। तो इट मीन्स आप पहले से कम परचेज कर पाएंगे, इट मीन योर परचेजिंग पावर गोइंग टू डिक्लाइन। When your purchasing power going to decline, public becomes poor in real terms. Nominal terms में नहीं, nominal terms में उतने ही पैसे आपकी pocket में है, लेकिन real terms में जो है वो poor होंगे, real terms में आपकी purchasing power जो है वो decline करेगी। So your spending decline and your real GDP decline. Spending कम होगी, spending variable है, spending variable के जरिए ही तो real GDP calculate होती है।
कंजम्पशन प्लस इन्वेस्टमेंट प्लस गवर्नमेंट स्पेंडिंग प्लस नेट एक्सपोर्ट, इनको जमा करते हैं जीडीपी बन जाती है। तो जब स्पेंडिंग डिक्लाइन होगी तो रियल जीडीपी डिक्लाइन होगी। इस तरीके से देयर इज अ नेगेटिव रिलेशनशिप बिटवीन द प्राइस लेवल एंड रियल जीडीपी। दोबारा देखें भी आप स्क्रीन पर, मैं दोबारा एक्सप्लेन करता हूँ हाउ रियल रियल बैलेंस इफेक्ट वर्क्स टू एक्सप्लेन द नेगेटिव रिलेशनशिप बिटवीन द प्राइस लेवल एंड रियल जीडीपी। और यू कैन से दैट हाउ रियल बैलेंस इफेक्ट एक्सप्लेन द नेगेटिवली स्लोप ऑफ एग्रीगेट डिमांड कर्व। लेट्स सपोज देयर इज अ राइज इन द ओवरऑल प्राइस लेवल, इट विल रिड्यूस द रियल वैल्यू ऑफ मनी। अगर प्राइस लेवल में इजाफा होता है तो उससे क्या होगा, रियल वैल्यू ऑफ मनी डिक्लाइन हो जाएगी क्योंकि आपकी परचेजिंग पावर कम हो जाएगी। कुछ पूछना चाह रहे हैं कोई? राइज इन द प्राइस लेवल विल रिड्यूस द रियल वैल्यू ऑफ मनी। अगर प्राइस लेवल में इजाफा होता है तो उससे क्या होगा, आपकी रियल वैल्यू ऑफ मनी डिक्लाइन कर जाएगी। मतलब नॉमिनल टर्म्स में आपके पास जितने पैसे मौजूद है उतने ही रहेंगे, लेकिन रियल टर्म्स में वो पैसे कम हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि गुड्स एंड सर्विसेज की प्राइसेस बढ़ जाएंगी। सो योर परचेजिंग पावर डिक्लाइन, पब्लिक बिकम्स पुअर इन रियल टर्म्स। जब परचेजिंग पावर डिक्लाइन हो जाएगी आपकी स्पेंडिंग डिक्लाइन हो जाएगी, जैसे रियल जीडीपी जो है वो डिक्लाइन हो जाएगी। तो प्राइस लेवल के बढ़ने से रियल जीडीपी डिक्लाइन होगी, नेगेटिव रिलेशनशिप बन गया। तो इट इज एक्सप्लेन थ्रू रियल बैलेंस इफेक्ट। The second effect that explains the negative association between real GDP and the price level is interest rate effect. Interest rate effect भी ये explain करेगा कि aggregate demand curve जो है वो negatively sloped क्यों है, क्यों इन दो variables के दरमियान जो है वो negative relationship पाया जाता है। The aggregate demand curve slopes downward because of the interest rate effect. When we draw an aggregate demand curve, we assume that the supply of money in the economy is fixed. The supply of money in the economy is fixed. Here is how it works. कि कैसे work करता है? Price level में इजाफा होता है, let's suppose. So you need more money. Consumer needs more money to purchase goods and services. Business needs more money to purchase raw material and so on. अगर कीमतों में इजाफा हो जाता है, overall price level में इजाफा हो जाता है, तो हमें मजीद money की जरूरत होती है, मतलब मजीद पैसों की जरूरत पड़ती है goods and services purchase करने के लिए consumer को, या businessman को raw material purchase करने के लिए। So money demand increases. Here supply of money is constant by the central bank. The supply of money hai, that is exogenously determined by the central bank. Usko central bank determine karta hai. Humne determine nahi karna, aur central bank usse constantly determine karta hai. Kisi pe depend nahi karti. So money demand ke badhne se, jab demand for money badhegi, to interest rate badh jayega. Because interest rate is the price of money. जिस तरह किसी goods and services की जब demand बढ़ती है तो उसका price level बढ़ जाता है, किसी mobile की demand बढ़ती है तो उसका price level बढ़ जाता है, किसी commodity की demand बढ़ती है उसकी supply से तो उसका price level increase कर जाता है। इसी तरह जब money की demand increase हुई है, supply वही रही है, तो money की demand बढ़ने से इंटरेस्ट रेट इंक्रीज कर जाएगा। इंटरेस्ट रेट के इंक्रीज करने से इन्वेस्टमेंट डिक्लाइन हो जाएगी। ये हम पढ़ चुके हैं इन्वेस्टमेंट फंक्शन में कि देयर इज अ नेगेटिव रिलेशनशिप बिटवीन इंटरेस्ट रेट एंड इन्वेस्टमेंट। तो इंटरेस्ट रेट के बढ़ने से इन्वेस्टमेंट डिक्लाइन हो जाएगी। इन्वेस्टमेंट जो है वो इट इज वन ऑफ द इंपॉर्टेंट वेरिएबल ऑफ रियल जीडीपी। आप देख सकते हैं रियल जीडीपी मतलब दैट इज इक्वल टू सी प्लस आई प्लस जी प्लस एन एक्स। आई इसमें आया है दैट इज इन्वेस्टमेंट, तो मल्टीप्लायर की तरह अफेक्ट करेगा रियल जीडीपी पे। रियल जीडीपी जो है वो डिक्लाइन कर जाएगी।
सो प्राइस लेवल के बढ़ने से रियल जीडीपी डिक्लाइन कर गई थ्रू इंटरेस्ट रेट इफेक्ट. लेट मी एक्सप्लेन अगेन. लेट्स सपोज देयर इज अ राइज इन द प्राइस लेवल. प्राइस लेवल में इजाफा होता है. सो कंज्यूमर और बिजनेस नीड्स मोर मनी टू बाय गुड्स एंड सर्विसेज टू बाय रॉ मटेरियल रिस्पेक्टिवली. सो मनी डिमांड इंक्रीजेस और मनी डिमांड के इंक्रीज होने से जो है वो इंटरेस्ट रेट इंक्रीज हो जाएगा बिकॉज इंटरेस्ट रेट इज द प्राइस ऑफ मनी. तो मनी डिमांड बढ़ेगी तो इंटरेस्ट रेट इंक्रीज हो जाएगा. इंटरेस्ट रेट के इंक्रीज होने से इन्वेस्टमेंट जो है वो डिक्लाइन हो जाएगी. सो योर रियल जीडीपी विल डिक्लाइन. तो इस तरीके से जो है वो प्राइस लेवल के बढ़ने से जीडीपी डिक्लाइन होगी थ्रू इंटरेस्ट रेट इफेक्ट. द थर्ड पॉइंट दैट एक्सप्लेन्स द नेगेटिव रिलेशनशिप बिटवीन द प्राइस लेवल एंड रियल जीडीपी डिमांडेड बाय द इकोनॉमी और यू कैन से दैट द थर्ड पॉइंट दैट एक्सप्लेन्स द नेगेटिवली स्लोप्ड कर्व ऑफ एग्रीगेट डिमांड इज फॉरेन परचेज इफेक्ट. द फाइनल रीजन व्हाई द एग्रीगेट डिमांड कर्व स्लोप डाउनवर्ड इज फॉरेन परचेज इफेक्ट. A rise in the price level of a country. Let's suppose there is an increase in the price level of a country. Country's exports become more expensive. देखें country का price level बढ़ रहा है और मैंने ये पहले ही बता दिया कि ये price level किसी एक commodity का price level नहीं है, ये overall price level है, general price level है. तो जब overall price level बढ़ेगा तो हमारी export जो हम commodities कर रहे हैं उनकी prices भी बढ़ेंगी तो हमारी एक्सपोर्ट्स जो है वो डिक्लाइन कर जाएंगी. और जब ये डोमेस्टिक प्राइस लेवल बढ़ा है तो फिर ये भी हो सकता है कि हमारी इंपोर्ट्स जो है वो सस्ती हों और हमारी डोमेस्टिक प्रोडक्ट्स जो है वो महंगी हों. तो हमारी इंपोर्ट्स बढ़ सकती हैं. एक्सपोर्ट डिक्लाइन हो गई है और ऊपर से इम्पोर्ट्स बढ़ गई हैं तो नेट एक्सपोर्ट मतलब बैलेंस ट्रेड बैलेंस जो है वो डिक्लाइन कर जाएगा. ट्रेड बैलेंस डिक्लाइन कर जाएगा. ट्रेड बैलेंस इज नेट एक्सपोर्ट इज द वन ऑफ द वेरिएबल ऑफ रियल जीडीपी. आप देख सकते हैं रियल जीडीपी इज इक्वल टू सी प्लस आई प्लस जी प्लस एन एक्स. लास्ट पे एन एक्स है जो कि नेट एक्सपोर्ट को जाहिर करता है. वो डिक्लाइन होगी तो उसे रियल जीडीपी जो है वो डिक्लाइन हो जाएगी. सो देयर इज अ नेगेटिव एसोसिएशन बिटवीन द प्राइस लेवल एंड रियल जीडीपी दैट इज एक्सप्लेन्ड थ्रू फॉरेन परचेज इफेक्ट. मैं दोबारा बोलता हूँ कि किस तरीके से नेगेटिव रिलेशनशिप बन रहा है, किस तरीके से एग्रीगेट डिमांड कर्व जो है वो नेगेटिवली स्लोप एक्सप्लेन हो रहा है थ्रू फॉरेन परचेज इफेक्ट. लेट्स सपोज देयर इज अ राइज इन द प्राइस लेवल ऑफ अ कंट्री. हम सपोज करते हैं कि कंट्री का प्राइस लेवल जो है वो इंक्रीज हो जाता है तो इससे क्या हुआ, कंट्रीज एक्सपोर्ट्स बिकम मोर एक्सपेंसिव. जाहिर है कंट्री का प्राइस लेवल इंक्रीज हुआ है तो हमारे डोमेस्टिकली जो कुछ प्रोड्यूस हो रहा है उसकी प्राइस में इजाफा हुआ है तो हमारी एक्सपोर्ट आइटम्स जो है वो महंगी हो जाएंगी. एक्सपोर्ट आइटम महंगी होने की वजह से एक्सपोर्ट डिक्लाइन कर जाएंगी. और दूसरी साथ ये भी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि एक्सपोर्ट जो है वो महंगी होगी, डिक्लाइन कर रही है, हमारी इम्पोर्ट चीपर हो जाए. वो चीपर इस तरह है कि डोमेस्टिक प्रोडक्ट्स में इन्फ्लेशन आया है, डोमेस्टिक प्रोडक्ट्स की प्राइसेस में इजाफा हुआ है तो मे बी के इम्पोर्ट्स प्रोडक्ट्स जो हैं वो सस्ती हों और आप इम्पोर्ट्स को ज़्यादा प्रेफर करें, इम्पोर्ट्स इंक्रीज हो जाएं. तो दोनों केसेस में हमारा नेट एक्सपोर्ट बैलेंस जो है वो डिक्लाइन कर जाएगा. सो रियल जीडीपी विल डिक्लाइन. बाय दिस वे फॉरेन परचेज इफेक्ट एक्सप्लेन्स द व्हाई एग्रीगेट डिमांड कर्व स्लोप डाउन. जी स्टूडेंट्स, यहाँ तक आप लोगों का कोई क्वेश्चन है तो मुझसे आप पूछ सकते हैं. दिस इज द सोर्स ऑफ टुडेज लेक्चर फ्रॉम द बुक ऑफ इकोनॉमिक्स बाय मैकोनल ब्रू एंड फ्लाइन, 18th एडिशन, चैप्टर 29, एग्रीगेट डिमांड एंड एग्रीगेट सप्लाई. यहाँ तक आप लोगों का कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं. मेरा जाग रहे हैं आप सब लोग? Yes, sir.
सर जाग रहे हैं, कोई क्वेश्चन है आप लोगों का तो आप पूछ सकते हैं, मैंने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश किया था आपको, ताकि आपको क्लियर हो जाए। सर इन्वेस्टमेंट और इंटरेस्ट का सर जरा रिलेशन बता दें जरा एक बार दोबारा। जी बेटा, इन्वेस्टमेंट का और इंटरेस्ट रेट का नेगेटिव रिलेशनशिप है। इन्वेस्टमेंट जो है वो इंटरेस्ट रेट पे डिपेंड करती है, ठीक है, इन्वेस्टमेंट इंटरेस्ट रेट पे डिपेंड करती है। हियर इंटरेस्ट रेट इज इंडिपेंडेंट वेरिएबल व्हाइल इन्वेस्टमेंट इज द डिपेंडेंट वेरिएबल, और ये नेगेटिवली डिपेंड करती है। अगर इंटरेस्ट रेट ज्यादा होगा तो इन्वेस्टमेंट कम हो जाएगी, और अगर इंटरेस्ट रेट कम होगा तो इन्वेस्टमेंट ज्यादा हो जाएगी। क्यों नेगेटिव रिलेशनशिप है? द रीजन इज दैट कि इंटरेस्ट रेट कम होने का मतलब है कॉस्ट ऑफ बोरिंग मनी कम है, तो लोग ज्यादा बोरो कर सकेंगे, ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर सकेंगे। और इंटरेस्ट रेट ज्यादा होने का मतलब है कॉस्ट ऑफ बोरिंग मनी ज्यादा है, तो लोग जो है वो कम बोरो करेंगे और कम इन्वेस्टमेंट करेंगे। और ये रियल लाइफ में इसकी एप्लीकेशन इम्प्लीमेंट है। आप देख सकते हैं कि जैसे जैसे इंटरेस्ट रेट, अगर आपको कम इंटरेस्ट रेट पर जो है वो लोन ऑफर हो इन्वेस्टमेंट के लिए, तो बहुत सारे लोग जो है वो लोन अवेल करेंगे और इन्वेस्टमेंट करेंगे। और अगर इसके मुकाबला में अगर हाई इंटरेस्ट रेट है तो फिर लोग कम कर दे सकेंगे और कम इन्वेस्टमेंट कर सकेंगे। सो देयर इज अ नेगेटिव रिलेशनशिप बिटवीन इन्वेस्टमेंट एंड द इंटरेस्ट रेट। जी, कोई और क्वेश्चन किसी का है, कोई कंफ्यूजन किसी? ओके सर। एक्सक्यूज मी सर। जी बेटा। सर ये आप रिकॉर्डेड लेक्चर कब प्रोवाइड करेंगे? सॉरी दोबारा पूछिएगा बेटा। रिकॉर्डेड लेक्चर ये वाला? बेटा मैंने प्रीवियस वाले कर दिए ना। जी सर वो लेट हुए सर बट। नहीं मैं थर्सडे को करता होता हूँ यूजुअली, सारे जब कैसे रहते हैं सर। थर्सडे को और भी लेक्चर होते हैं तो आप अगर इसी दिन कर दिया करें तो मेहरबानी है आप। अच्छा चले, मैं कोशिश करूंगा, आज ही कर दूंगा। ओके ओके जी, नेक्स्ट टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। आई एम गोइंग टू शेयर द स्क्रीन, दैट इज चेंजेस इन द एग्रीगेट डिमांड। एग्रीगेट डिमांड को हम ऑलरेडी डिफाइन कर चुके हैं। एग्रीगेट डिमांड इज अ कर्व दैट शोज द अमाउंट ऑफ रियल आउटपुट दैट बायर्स कलेक्टिवली डिजायर टू परचेज एट ईच पॉसिबल प्राइस, एंड दिस इज द एग्रीगेट डिमांड कर्व व्हिच इज नेगेटिवली स्लोप्ड, शोज द नेगेटिव एसोसिएशन बिटवीन द प्राइस लेवल एंड रियल जीडीपी। वी हैव ऑल्सो स्टडीड द रीजंस दैट एक्सप्लेन व्हाई एग्रीगेट डिमांड कर्व इज नेगेटिवली स्लोप्ड। Next topic is changes in aggregate demand. Other things being equal, a change in the price level will change the amount of aggregate spending. Therefore, change in the amount of real GDP. अगर price level में change आता है तो aggregate demand curve जो है वो shift नहीं करेगा। प्राइस लेवल जो कि वाई एक्सिस में मौजूद है उसका इफेक्ट हमने शो किया रियल जीडीपी पे, तो ये एग्रीगेट डिमांड कर्व ड्रा हो गया। अब प्राइस लेवल के अलावा कोई और फैक्टर रियल जीडीपी को अफेक्ट करेगा तो एग्रीगेट डिमांड कर्व शिफ्ट कर जाएगा। प्राइस के अलावा कोई और फैक्टर जिसे हम अदर थिंग्स भी कह लेते हैं, अदर फैक्टर्स भी कह लेते हैं, डिटर्मिनेंट्स ऑफ एग्रीगेट डिमांड भी कह लेते हैं, तो अगर प्राइस के अलावा कोई और फैक्टर जीडीपी को या एग्रीगेट डिमांड को एक ही बात है अफेक्ट करता है तो उस केस में एग्रीगेट डिमांड कर्व जो है वो शिफ्ट कर जाएगा। सो यू कैन से दैट देर आर टू टाइप्स ऑफ चेंजेस इन एग्रीगेट डिमांड कर्व। एक तो यह चेंज है कि जो प्राइस लेवल की वजह से आ रही है, और दूसरा है जो अदर फैक्टर की वजह से आ रही है। जो प्राइस लेवल की वजह से आ रही है वो उसी कर्व के साथ ही एक्सप्लेन की जाती है, जो एग्रीगेट डिमांड कर्व ऑलरेडी हम ड्रा कर चुके हैं उसी कर्व के साथ एक्सप्लेन की जाती है, उसी कर्व के ऊपर, क्योंकि उसी प्राइस लेवल का इफेक्ट हमने रियल जीडीपी पे शो किया तो वो कर्व ड्रा हो गया। और दूसरी चेंज है कि प्राइस लेवल के अलावा कोई और फैक्टर रियल जीडीपी को अफेक्ट करें,
तो उस केस में जो है सेकंड चेंज आएगी वो ये है कि एग्रीगेट डिमांड कर्व शिफ्ट कर जाएगा, इंक्रीज होने की सूरत में राइटवर्ड और अपवर्ड शिफ्ट कर जाएगा, और डिक्रीज होने की सूरत में डाउनवर्ड और लेफ्टवर्ड शिफ्ट कर जाएगा। अगर प्राइस लेवल के अलावा कोई और फैक्टर एग्रीगेट डिमांड कर्व को अफेक्ट करता है तो उस केस में एग्रीगेट डिमांड कर्व शिफ्ट कर जाएगा, इंक्रीज होने की सूरत में राइटवर्ड और अपवर्ड शिफ्ट कर जाएगा, जबकि डिक्रीज होने की सूरत में डाउनवर्ड और लेफ्टवर्ड शिफ्ट कर जाएगा। चेंजेस इन एग्रीगेट डिमांड इन्वॉल्व टू कंपोनेंट्स। अ चेंज इन वन ऑफ द डिटरमिनेंट ऑफ एग्रीगेट डिमांड दैट डायरेक्टली चेंजेस द अमाउंट ऑफ रियल जीडीपी। अ सेकंड, अ मल्टीप्लाई इफेक्ट दैट प्रोड्यूसेस अ ग्रेट अल्टीमेट चेंज इन एग्रीगेट डिमांड देन द इनिशिएटिंग चेंज इन स्पेंडिंग। अब दो तरीकों से चेंज आ सकती है जो शिफ्टिंग कर्व हो सकते हैं। एक तो ये है कि आपका कोई सा भी स्पेंडिंग वेरिएबल चेंज हुआ है डायरेक्टली, सी प्लस आई प्लस जी प्लस एन एक्स, इनमें से कोई भी, ये डिटरमिनेंट्स कहलाते हैं, इनमें से कोई भी चेंज हुआ है तो आपका एग्रीगेट डिमांड कर्व शिफ्ट कर देगा। और दूसरा ये कि मल्टीप्लायर इफेक्ट, जिस तरह इन्वेस्टमेंट चेंज हुई है तो उसका एग्रीगेट डिमांड पे मल्टीप्लाई इफेक्ट आएगा, तो उस केस में भी जो है वो चेंज आएगी और वो इनिशियल चेंज से ज्यादा होगी। ये आप देख सकते हैं, एग्रीगेट डिमांड इंक्रीज होने की सूरत में एग्रीगेट डिमांड कर्व राइटवर्ड और अपवर्ड शिफ्ट हो रहा है, और डिक्रीज होने की सूरत में लेफ्टवर्ड और डाउनवर्ड शिफ्ट हो रहा है। अब हम देखते हैं कि किन फैक्टर की वजह से ये शिफ्ट करता है। उससे पहले थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन है इसकी। इन द अबव फिगर द फुल राइटवर्ड शिफ्ट ऑफ द कर्व फ्रॉम एग्रीगेट डिमांड वन टू एग्रीगेट डिमांड टू शोज एन इंक्रीज इन एग्रीगेट डिमांड सेपरेटेड इन टू टू दीज टू कंपोनेंट्स। द हॉरिजेंटल डिस्टेंस बिटवीन एग्रीगेट डिमांड वन एंड द डॉटेड लाइन रिप्रेजेंट्स एन इनिशियल इंक्रीज इन स्पेंडिंग से 5 बिलियन ऑफ एडिड इन्वेस्टमेंट। इफ इकोनॉमीज एमपीसी इज 0.75, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम इज 0.75 फॉर एग्जाम्पल, देन द सिंपल मल्टीप्लायर इज 4। सो द एग्रीगेट डिमांड कर्व शिफ्ट्स राइटवर्ड फ्रॉम एग्रीगेट डिमांड वन टू एग्रीगेट डिमांड टू 4 times द डिस्टेंस बिटवीन एग्रीगेट डिमांड वन एंड द ब्रोकन लाइन। पता नहीं आप लोगों को समझ आया या नहीं, मैं आसान अल्फाज में आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ये देखें एग्रीगेट डिमांड कर्व आपके सामने स्क्रीन पर, प्लीज देखिएगा कर्सर की मूवमेंट। ये एग्रीगेट डिमांड कर्व है, ये फिर डॉटेड लाइन है जो शिफ्ट की है, और फिर ये एक और लाइन है जो शिफ्ट की है। अब मैं इसे एक्सप्लेन करता हूँ। लेट्स सपोज इन्वेस्टमेंट में इजाफा होता है, इन्वेस्टमेंट में इजाफा होता है 5 बिलियन का, इन्वेस्टमेंट में 5 बिलियन का इजाफा हुआ है, ये डॉटेड लाइन उस 5 बिलियन को शो कर रही है। लेकिन जितना इन्वेस्टमेंट में इजाफा हुआ है जीडीपी में उतना ही इजाफा तो नहीं होता, एग्रीगेट डिमांड में उतना ही तो इजाफा नहीं होता। द रीजन इज दैट हमने मल्टीप्लायर पढ़ा है कि अगर मल्टीप्लायर का जो लॉ है वो ये कहता है अगर इन्वेस्टमेंट में इजाफा होता है तो उससे जीडीपी में कई गुना ज्यादा इजाफा हो जाता है, और अगर इन्वेस्टमेंट में कमी आती है तो उससे जीडीपी में कई गुना ज्यादा कमी आ जाती है। और ये कई गुना मतलब कितने मल्टीप्लाई, ठीक है, ये मैयर होता है मल्टीप्लायर से। और यहाँ पे हमने कहा कि लेट्स सपोज एमपीसी मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम उसकी वैल्यू है 0.75, तो उसकी मदद से हम मल्टीप्लायर की वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं। मल्टीप्लायर का फॉर्मूला है 1/1 - MPC, 1/1 - MPC। इस तरीके से हम मल्टीप्लायर का फॉर्मूले के जरिए हम कैलकुलेट कर लेते हैं 1/1 - 0.75, ये बन गया 1/0.25, ये बन गया 4। सो मल्टीप्लायर की वैल्यू आ गई 4। सो चेंज इन एग्रीगेट डिमांड और रियल जीडीपी, चेंज इन एग्रीगेट डिमांड भी कह सकते हैं, चेंज इन रियल जीडीपी विच इज इक्वल टू चेंज इन स्पेंडिंग वेरिएबल मल्टीप्लाई बाय मल्टीप्लायर। अगर आप फार्मूला पीछे से निकाल लेंगे जो हमने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया है, मैंने ये मेंशन किया हुआ था मल्टीप्लायर का फार्मूला,
चेंज इन रियल जीडीपी विच इज इक्वल टू चेंज इन स्पेंडिंग वेरिएबल, जो कि इन्वेस्टमेंट में चेंज आई है 5 बिलियन की, मल्टीप्लाई बाय मल्टीप्लाई 4, 5 मल्टीप्लाई बाय 4 ये आ गया 20, तो जीडीपी में 20 मिलियन का इजाफा होगा। 5 मिलियन का जो है वो इन्वेस्टमेंट में इजाफा हुआ है, लेकिन उसकी वजह से एग्रीगेट डिमांड में या जीडीपी में जो है वो 20 मिलियन का इजाफा हुआ है, क्योंकि वो मल्टीप्लाई से अफेक्ट हुआ है। सो तो ये कर्व जो है यहाँ से यहाँ तक शिफ्ट होगा, होपफुली क्लियर हो गया होगा। ये मैंने इधर पे क्लियर किया हुआ है, मेंशन किया हुआ है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर भी। इंक्रीज इन रियल जीडीपी इज इक्वल टू मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई बाय इनिशियल इंक्रीज इन इन्वेस्टमेंट। तो इस तरीके से जो है हम जीडीपी में जो है वो चेंज कैलकुलेट कर सकते हैं। अब हम स्टडी करते हैं डिटर्मिनेंट्स ऑफ एग्रीगेट डिमांड, जिनकी वजह से एग्रीगेट डिमांड कर्व जो है वो शिफ्ट करता है। डिटर्मिनेंट्स को एक्सप्लेन करते हैं जिनकी वजह से एग्रीगेट डिमांड कर्व जो है वो शिफ्ट करता है। फर्स्ट वन इज कंज्यूमर स्पेंडिंग, कंजम्पशन। जिस तरह मैं सिंपल वर्ड्स में इसको एक्सप्लेन करता हूँ, आसान है, मुश्किल नहीं है। अगर कंजम्पशन में इजाफा होता है तो एग्रीगेट डिमांड में इजाफा होगा, स्पेंडिंग राइज हुई है, एग्रीगेट डिमांड कर्व विल शिफ्ट टू द राइट वर्ड। और अगर कंज्यूमर स्पेंडिंग में कमी आती है, कंजम्पशन में कमी आती है, तो उसे एग्रीगेट डिमांड में कमी आएगी, एग्रीगेट डिमांड कर्व विल शिफ्ट टू द लेफ्ट साइड। अब कंज्यूमर स्पेंडिंग के अंदर कुछ पॉइंट्स हैं, इसके सब पॉइंट्स आप कह सकते हैं, जिनकी वजह से कंज्यूमर स्पेंडिंग अफेक्ट होती है और अल्टीमेटली उसका अफेक्ट भी एग्रीगेट डिमांड कर्व पे जाता है। कंज्यूमर वेल्थ, कंज्यूमर वेल्थ अगर ज्यादा होगी तो कंजम्पशन स्पेंडिंग भी ज्यादा होगी, कंजम्पशन स्पेंडिंग ज्यादा होगी, एग्रीगेट डिमांड ज्यादा होगी, एग्रीगेट डिमांड कर्व विल शिफ्ट टू द राइट साइड। कंज्यूमर वेल्थ अगर कम होगी तो उसकी कंजम्पशन स्पेंडिंग भी कम होगी, एग्रीगेट डिमांड भी कम होगी, एग्रीगेट डिमांड कर्व विल शिफ्ट टू द लेफ्ट साइड। वन पॉइंट टू इज हाउस होल्ड बोरिंग करते हैं कंजम्पशन करने के लिए। एक बोरिंग होती है इन्वेस्टमेंट के लिए, तो ये हाउस होल्ड बोरिंग मेंशन किया है, तो ये कंजम्पशन के लिए स्पेसिफिक है। तो जितनी ज्यादा हाउस होल्ड बोरिंग होगी उतनी ही कंजम्पशन स्पेंडिंग ज्यादा होगी, और जितनी कंजम्पशन स्पेंडिंग ज्यादा होगी एग्रीगेट डिमांड उतनी ही ज्यादा होगी, एग्रीगेट डिमांड कर्व विल शिफ्ट टू द राइट साइड। और इसी तरह जितनी हाउस होल्ड बोरिंग कम होगी उतनी ही कंजम्पशन स्पेंडिंग कम होगी और एग्रीगेट डिमांड कर्व विल शिफ्ट टू द लेफ्ट साइड। ये हाउस होल्ड बोरिंग ये करते हैं ना, ये अफजल इलेक्ट्रॉनिक्स, ये वो, ये दुकान है, ये सारी ये हाउस होल्ड बोरिंग ही है जो इंस्टॉलमेंट पे आपको प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करते हैं। सो मोर हाउस होल्ड बोरिंग, मोर कंजम्पशन स्पेंडिंग, एग्रीगेट डिमांड कर्व विल शिफ्ट टू द राइट वर्ड एंड वाइस वर्सा। द थर्ड फैक्टर इज कंज्यूमर एक्सपेक्टेशंस। लेट्स सपोज पीपल एक्सपेक्ट टू राइज देयर फ्यूचर इनकम। हम एक्सपेक्ट करते हैं कि फ्यूचर में हमारी इनकम बढ़ने वाली है, तो हमारा कंजम्पशन लेवल जो है वो इंक्रीज कर जाएगा, कंजम्पशन स्पेंडिंग इंक्रीज कर जाएगी, एग्रीगेट डिमांड कर्व विल शिफ्ट टू द राइट साइड। और अगर हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि फ्यूचर में हमारी इनकम डिक्लाइन होने वाली है, फ्यूचर में हमारी इनकम डिक्लाइन होने वाली है, तो क्या होगा, तो आपका कंजम्पशन लेवल जो है वो डिक्लाइन कर जाएगा, एग्रीगेट डिमांड कर्व विल शिफ्ट टू द लेफ्ट साइड। वन पॉइंट फोर्थ पॉइंट इज पर्सनल टैक्सेस। मोर पर्सनल टैक्सेस लेस डिस्पोजेबल इनकम। देखें डिस्पोजेबल इनकम क्या होती है, मैंने बताया था आपको, इनकम आफ्टर पेइंग टैक्सेस इज कॉल्ड डिस्पोजेबल इनकम। डिस्पोजेबल इनकम को हम वाई डी से जाहिर करते हैं, वाई डी, डी होता है सबस्क्रिप्ट में। डिस्पोजेबल इनकम इज इक्वल टू इनकम माइनस टैक्सेस।
इनकम आफ्टर पेइंग टैक्सेस इज कॉल्ड डिस्पोजेबल इनकम, इनकम आफ्टर पेइंग टैक्सेस इज कॉल्ड डिस्पोजेबल इनकम। इनकम आफ्टर पेइंग टैक्सेस इज कॉल्ड डिस्पोजेबल इनकम। तो जितने ज्यादा टैक्सेस होंगे हमारी डिस्पोजेबल इनकम उतनी ही कम होती जाएगी, और जितनी डिस्पोजेबल इनकम कम होगी उतनी कंजम्पशन कम होती जाएगी, क्योंकि हमारी कंजम्पशन जो है दैट इज द फंक्शन ऑफ डिस्पोजेबल इनकम। एग्रीगेट डिमांड कर्व विल शिफ्ट टू द लेफ्ट साइड। इसी तरह जितने टैक्सेस ज्यादा होंगे, जितने टैक्सेस कम होंगे हमारी डिस्पोजेबल इनकम उतनी ही ज्यादा होगी, हमारी डिस्पोजेबल इनकम उतनी ही ज्यादा होगी, और उतनी ही हमारी जो है वो कंजम्पशन उतनी ही हमारी कंजम्पशन ज्यादा होगी। एग्रीगेट डिमांड कर्व विल शिफ्ट टू द राइट साइड। ओके स्टूडेंट्स, आप 10 मिनट्स की ब्रेक कर लें, 40 मिनट्स डिस्कनेक्ट होने वाली है, तो इंशाल्लाह मिलते हैं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।